हे एवरीवन, वेलकम बैक। होप यू आर डूइंग गुड। सो आज मैं ट्राई करने वाली हूँ लॉरियल का एब्सोल्यूट रिपेयर मॉलिक्यूलर। ये पैकेट मुझे फ्री आया था नायका की तरफ से। मैंने कुछ प्रोडक्ट्स परचेज किए थे, लेकिन रिव्यू मेरा जेन्युइन होने वाला है। और अभी मेरे बालों की कंडीशन कुछ इस तरह से। इसमें 3 स्टेप्स हैं, शैम्पू, फिर सीरम है और उसके बाद लीव ऑन मास्क है। तो मैंने अपना हेयर वॉश अच्छे से कर लिया। इसके बाद अब मैं अप्लाई कर रही हूँ सीरम अप्लाई करने के बाद फिर 4 to 5 मिनट्स ऐसे ही रखना है। और उसके बाद फिर मैंने अप्लाई किया मास्क, लीव ऑन मास्क के। और अच्छे से अप्लाई करने के बाद बालों की कंडीशन है मेरी कुछ इस तरह से। काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट मुझे लगा है।